साउंड से भी मैंने साउंड देखा जो हल्के से ऑन हो गया तो भाई बोल रहा बंद कर ले माइक भाई मैं बोले जा रहा हूँ। अरे उस एक स्प्रे स्क्वाड कॉर्ड आ के रही साथ है। हाँ उस स्प्रे कॉर्ड के साथ था ना मैं शिवम भाई हाँ हाँ बोल बोल। बोला बोल तो नहीं दिख रहा। अरे वो पैराशूट ग्लिच पैन। अरे कहाँ गया ऐसे मैं तो वो लोग चला बंदे उतरे क्या? नहीं दिखा तो मुझे भी तो एक बंदा। अबे शोर किसके में से आ रहा है? छोड़ा रह गया ये मेरा वो कर्म कर दो साउंड ऑडियो ये शोर किसी के माइक से तो शोर आ रहा है। मेरे माइक कम कर दो तो माइक्रोफोन खराब हो गया है। अरे मैं ना झेलता हूँ भाई इसकी हाँ आवाज ऐसी। थोड़ी सी करो तुम पूरी बात नहीं है। बटन 10 पे कर दिया मैंने इसकी। अभी आ रही है क्या अब ठीक है। ये उस पे बड़ा अच्छा हुआ मेरा नहीं बनाया भाई नहीं तो बनी नहीं के लिए खराब बना के है तो ये 3x चाहिए। हाँ M4 होगा तो मार्क करना। I got supplies. क्यूबीजी पड़ी थे। कि मुझे है 4x भी पड़ा हुआ था। एक्सटेंडेड यार। देना क्यों लगाया चैनल कहाँ है? I need a muzzle. एक ग्रिप गेजर ग्रिप थंब ग्रिप कुछ नहीं चलेगी। तो क्या अभी क्या करना है होगा अभी क्या करना है रोटेशन वोटेशन कहाँ देनी है कहीं और करना है सर हाँ स्मोक मिलेगा किसी को एक्स्ट्रा? एक ही है भाई एक ही है। नैनो में स्मोक कम क्यों मिलते हैं? कम ही मिलता है चैनल में। लूट वो तो ठीक ठाक हो भी कोई दिक्कत नहीं। चलो निकल हाँ हाँ चलो बाहर क्या ये को करने के अपने को मार्क लगा कौन सा कहाँ करना अपने को अरे तो फिर भी एटलीस्ट पता रहेगा ना कि कहाँ पहुंचना है हमें।
लूटेड है बंदे लूटेड है बंदा। अबे दिया उसको दिया हूँ मैं दिया हूँ। हेड का है एक वो से ज्यादा एक है, तो हेड है। नेट है इनसे वो। इस साइड में एक पूरी पोजीशन। ये पैड Watch है out! दूसरा। एक मिनट भी बिल्कुल ऐसा उसको थोड़ा मेन हेड से एक डेड। वो अचानक से निकल रहे हैं भाई, बड़े निकलते कहाँ जाना कर रहे हैं। ये Marked a location. ये दे एक बंदा दे कहाँ रोटेट मार रहा था। देख ये देखिए मेरे पास मेरे लिए क्लियर एंगर था इस पे। क्यों करते हैं? अरे अब कौन आ गया? अरे रे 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 मेरा कैंसिल नहीं होता भाई। ऊपर से मारा। इधर गैंग मैं मैन बोला पैराडाइज तुम पे लोग को ऊपर जल्दी गया। एंगल लेना पड़ेगा। जल्दी एंगल क्या डैमेज इसको। हमारे ले हमारे साइड में आ Marked a रहे हैं। location. हाँ हाँ इधर तो इधर Enemies ahead. साउंड आ रहा है इधर। तेरी तरफ एक बंदा है। ठीक है बढ़िया भाई कवर। एक मुड़ गया हील कर रहा हूँ हील कर रहा हूँ हील कर रहा हूँ हील कर रहा हूँ। डेड कोई फर्स्ट एड दो कोई मेरे को। लो ड्रॉप कर दो। Marked a location. I got supplies. सारे बातें कर रहे हैं भाई। हाँ हाँ अरे किसी भाई एक्स्ट्रा फर्स्ट एड है किसी पे। ड्रॉप करा ना, मार्क करा। अरे एक फर्स्ट एड दे मैं किट लगाता रहूंगा 1 घंटे तक वही। फर्स्ट नहीं यार, इसका 2 मेडिकल चाहिए दवा कितनी है। ना ड्रिंक तो है मेरे पास। एक मेरे पास 2 ड्रिंक है। यार वो वर्सेट ले लो इधर ले। एक्सेप्ट था। उठा लो चलो इधर। Marked a location. I got supplies. बंदा था। नहीं वहाँ का चलना रहा। Marked a location. देखा Watch out! Watch out! आगे जरा खबर दियो। भाई गलत है बेटा, तो डिग्री लेना पड़ेगा। अच्छा डिग्री दिया इधर कंपाउंड में। Excellent work! Watch out! पांच मारा भाई द हेड। गलती मार रहा है पीछे आया कौन तेरे देखो। मैं आऊंगा तो मेरा बूम मांगूंगा। स्मोक कर देना स्मोक कर क्या। ठीक है मैं राइट से जाऊंगा उनके यहाँ पे चले जाऊं। Watch out! अबे टावर के आर पार दे रहा।
मेरा हेलमेट ही लाल किया इसने और कहीं मारा नहीं मेरे को। वो ही मेरा भी हेलमेट लाल है भाई। अच्छा, ठीक। मेरा हेलमेट ही हेलमेट डाल के ठीक कर दिखा दिखा दिखा। अब मेरे को दिखा एक बंदा। मार्क देना कहाँ है? Watch out! हेलो कहाँ है? Watch out! ये कुछ गलत ही कर, मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। दो तीन पीछे वाला Watch एक out! नॉक करूँ क्या? बंदा। चल चल चल। अरे एंगल ही नहीं है। अरे एक नंबर। Watch मैं out! करता है। चल दिया Watch कवर out! दिया। जा रहा हूँ कवर देना, इस वाले वाले को मारूंगा। एक राइट में एक Watch out! इस वाले में इस वाले में Watch out! इसमें कौन से वाले में एक बार मार दे। इस Watch वाले में। out! ये वाला ठीक है। मैं भी नेट करता रुक। डेड। रुके एक नेट अंदर फिर। घुसा ही मैं अभी बार बार से निकाला हूँ। मैं कंपाउंड के बाहर ही था, मैं घुसा एक बार भी नहीं अंदर में। सब लोग ठीक है। अरे हो कौन कॉल कोई कॉल कर रहा है भाई? अरे रुक जा, आ रहा मैं भी आ रहा। कर रहा हूँ। वाह भाई। नेट है किसी पे, किसी क्रेट में नेट पड़े हुए थे क्या? नेट एक मौली है, पता है कुछ भी यूटिलिटी नहीं है। बस 500 है, बोले 500 कहाँ है क्रेट में नेट? बता मेरे को तो मैं उठा के लाता हूँ। नहीं है, कुछ भी नहीं है, उठा लेता मैं, कुछ भी नहीं है। एक ही नेट है मेरे पास। स्टॉप ना हो भाई। हमें क्यों नहीं दिख रहे जो बंदे रोटेट करते हुए? हमें मार Mark कोई the नहीं। location. बग्गी लेके आ जाऊं? घूमूंगा भाई पहले। भाई ये डराओ मत भाई, मैं नहीं जा रहा भाई। Mark the location. पहले मैं इस घर पे जा रहा, ठीक है? मत देख ले। ठीक है ठीक है ठीक है। क्या ये रहा हूँ मम्मी। Watch सामने वाले out! घर पे जाना। नहीं नहीं शिवन भाई वहीं होल्ड कर लो। सामने वाले पे जाना, सामने वाले पे क्यों? अरे ये और तो कहीं जा नहीं सकता मैं, पड़ी गई हर जगह से। यही कॉलेज समझ सकता नहीं मैं ये बोल Marked an रहा हूँ, open door. ये वाले यहाँ पे मक किया मैंने। जोन देखो हल्का सा आगे बन गया है। वहाँ पे Watch होगा, out! पता है बंदे सुनो, नहीं मैं हैं। मैं ऊपर जा रहा हूँ, पीछे से बंदे आएंगे उनको लपेटूंगा। हाँ Marked a location. सुन, मैं और ग्रेविटी ऊपर है, पीछे से आने वाले बंदे लपेटेंगे। ठीक है, मैं कंपाउंड में जग जा रहा हूँ वाले एक दिन में से मार कर ले लिए। इस साइड से फायरिंग 265 फायरिंग। Watch out! 265 बिजली के पीछे है। सुन ग्रेविटी, मैं ये वाला Watch एंगल out! देख रहा हूँ पूरा, ठीक है? ठीक है देखो।
मैं बैक से फिर रहा हूँ पूरा कहाँ भी यहाँ से पे? बनते मार हैं तो Watch out! नहीं दिखेगा, नहीं दिखेगा, नहीं। दूर है। बंदे मेरे साइड में क्लोजन हो रहा है। हाँ मार दो। मूली के उस पे क्या भाई, रिवाइव दे उस पे, रिवाइव दे, ग्रेविटी रिवाइव दे। ओके मेरे साइड बंदे भी हैं। हाँ मैं आ रहा हूँ। पहुंच जाएगा, ग्रेविटी पहुंच जाएगा आराम से, हो जाएगा। छोड़ो छोड़ो तुम, ग्रेविटी आ रहा है ना अब मारे गए ये बंदे दिख क्यों भाई। रहे आप मैं आ ही नहीं सकता, ऊपर मैं आ जा किसी ना। मत पे नहीं आ सकता इधर। पीछे से पड़ने ना लग जाए। Marked a location. क्लोजन मेरे को और क्लोजन हो रहा है अभी। नीचे तेरी तरफ एक बंदा आया, डैमेज पूरा। हाँ हाँ आप कवर देते रहना बस, माफ कर देना। दो बंदे पत्थर के पीछे आ गए। लेफ्ट में भी आ गई बे यार, ठीक है। से पड़ गए तेरे को। लेफ्ट से लेफ्ट से लेफ्ट से मैं Watch हेल पे जा out! रहा हूँ। वो उधर। सुन। ज्यादा अब ज्यादा वो मत रहो, स्प्लिट मत हो जाए। ग्रेविटी तू नहीं, वहां नहीं जाना, पीछे से बंदे आ रहे, ग्रेविटी पीछे से बंदे आ रहे हैं इधर से। Marked a location. ओपन बना। Watch out! आजा यार बंदे, Watch out! एक बंदा और आ रहा है। इस मेरे इस Watch पत्थर पे out! बंदा है। इस पत्थर पे बंदा है। मेरे पास सकता है, स्मोक करके आइए बस। अरे नॉक मार दिया नॉक उसने, नॉक मार दिया। दिया। आजा जल्दी। स्मोक दे रहा हूँ तुम्हें। ये को आना पड़ेगा जल्दी। स्मोक करके बोला तो था मैं। अच्छा है ही नहीं, बोलना मैं ड्रॉप करता डाल हूँ, दे मैंने। उठा दो। दो उसमें पूरा ड्रॉप पास बना दिया आराम से। इनको लेना पड़ेगा, इनको पीछे वालों को लेना पड़ेगा। मैंने स्मोक छोड़ा, डालो। आराम से जाओ। तो मैं पीछे वाले से कवर दूंगा, ठीक है? इन वालों Marked a से location. हो सकेगा तो। अपने को जोन में अपने आप को जोन में निकलना होगा उन दोनों को। वो गए, घर पे गया। रुक जा, फिर स्मोक करने दे रोड पे। हाँ तो वहीं स्मोक कराऊंगा। Watch out! Marked a location. Watch out! तेरी तरफ से पड़ी है, इनविंसिबल तेरी तरफ से। Watch दूर से out! 12 बंदे। ज्यादा स्पीड। ऊपर वाले गए ना सारे। हाँ हाँ ऊपर वाले ऊपर वाले सारे। ऊपर वालों ने पीटी दे दी। ऊपर वालों को लेने के बाद ही निकलना चाहिए था। वो नॉक पूरा सामने, नॉक पूरा राइट में। ऊपर देखो, वो जा रहा है ग्रीन ग्रीन से। एक नंबर बाइक गाड़ी बाइक। घर में घुस जा। पूरी स्क्वाड। मार कर दो। Marked a location. ओ भाई ओपन है। कहता है देखो तो मेरा पत्थर के पीछे, इसी पत्थर के पीछे। देखो राइट से पड़ जाएगी, क्योंकि राइट से पूरी स्क्वाड आ रही है।
तक्का ग्रेविटी का नहीं दोस्तों, ग्रेविटी मिलता ना। मैं बोल रहा था, यही बोल रहा था तेरे को। ग्रेविटी मत करना। तेरे ऊपर ही क्यों है? एमो नहीं है मेरे पे, एमो नहीं है मेरे पे। क्रेट देखना, राइट में क्रेट पड़ी तेरी पहले। मैं जो ओपन आ रहा नेट ना डाल दे यार मेरे इसमें। मॉली आया मुझे। मेरे था पूरे रूम पे आ जाता है आजकल तो। हाँ नाइस नाइस।